ये कटिंग किया है और ये कटिंग किया है, ये कटिंग किया पूरा, ये पूरा कटिंग किया है और इसको पूरे को आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। हमको दिखाओ भाई। ये वाला अभी हम लोग कटिंग कर दिया है, अभी इसको वेल्डिंग करेंगे। ये जो कटिंग किया है इसको वेल्डिंग करने के बाद में वेल्डिंग करेगा। और मेरे पास पिलर वायर 1.6 पिलर वायर 1.6 है, इसको हम वेल्डिंग करेंगे। तो स्टार्ट करता हूँ मैं।